तो यहाँ अभी हम लोग नरबू का रूम में है, तो यहाँ पर फुलपा भी मिला हम लोग को। तो अभी देखते हैं कुछ बचा वाला है। तो ये क्या है? तो दवा आप क्या कहना चाहिएगा, जिम आके आपको कैसा लग रहा है? जिम आके बहुत मुझे रिलीफ मिल रहा है 3 महीना का। नमस्ते एंड एवरीवन, दिस इज योर जंपा विद ए न्यू वीडियो। तो अभी मैं अपना कॉलेज जा रहा हूँ। तो एज यू कैन सी टाइम 8:56 हुआ है, 9 से मेरा क्लास है। तो आई हैव ओनली 4 मिनट्स कॉलेज पहुँचने के लिए। तो ज़्यादा दूर नहीं है, 9:05 ऐसे में पहुँच जाएगा शायद से। टीचर लोग नहीं आते, तो 9-10 ऐसे ही आते। तो चलो डोंट वरी, इतना जल्दबाजी नहीं है। तो या लेट्स गो। तो यहाँ अभी हम लोग नरबू का रूम में है, तो यहाँ पर फुलपा भी मिला हम लोग को। तो अभी देखते हैं कुछ बचा वाला है कि नहीं, लेकिन इसे नया बनाना पड़ेगा पूरा। सब्जी है तो अभी खाना एक पकाना है, फिर अंडा फ्राई कर दिया था। दिखाओ तो सब्जी क्या है, सब्जी दिखाओ ना। आलू बॉयल देखो ना, देख रहे तो। मैगी भी बनाएगा। हाँ, अभी पहले सबसे पहले अभी हम लोग थोड़ा रेस्ट करेगा, पानी पीगा, ठंडा पानी जो कि फुलपा ने फ्रिज में रख के बढ़िया करके रखा है। अभी फुलपा ने हम लोग को पानी फ्रिज में रख दिया, बोला आओ आ जाओ, आओ छो कर लो, फुलपा का रूम नहीं कीजिएगा आओ। तो ये फुलपा का रूम, सॉरी बुना फुलपा का मिनी फ्रिज। फ्रिज दिखता जाइंट है पर फ्रिज लोग छोटा रखते हैं। ये फुलपा पता नहीं बियर भी लग रहा है। तो ये फुलपा का रूम। कैसे बना है अंदर वो? अच्छा बना ना। तो नेक्स्ट क्लास रेडी। तो आज का क्लास इतना तक ही था, बस पूरा ख़त्म कर दिया। अभी मैं रूम जा रहा हूँ। तो हम लोग ने रूम चेंज कर दिया था, क्योंकि हम लोग का पहले वाला रूम बहुत अच्छा था, पर टेनों से पानी का कमी था, बहुत मुश्किल होता था, मतलब कभी कभी ख़त्म हो जाता था। एंड इसलिए हम लोग ने अभी रूम चेंज कर लिया है। ये वाला रूम जो इतना ख़ास नहीं है, बर्तन ऑल्सो इट्स ओके, पानी जो 24 आवर्स मिलते हैं यहाँ पर। लेट मी शो आवर न्यू रूम। तो या अभी मैं अपना रूम पहुँच चुका हूँ एंड ये है मेरा रूम। एंड हम लोग किचन दिखाते हैं आपको। दिस इज आवर किचन। और ये तो दोस्तों लेट रहे तो ये दिखेगा। तो यहाँ से बालकनी दिखाते हैं आपको। बालकनी बहुत ही प्यारा सा बालकनी है, छोटा सा बालकनी है, जिससे यहाँ से व्यू कुछ इस तरह है। व्यू का नाम पे बिल्डिंग दिखाई दे रहा है। सो बस यहाँ पर हम अपना कपड़ा सुखाते हैं और कुछ नहीं। ठीक है, तो सबसे पहले चेंज कर लेते हैं, उसके बाद मुझे अपना कपड़ा लोग धुलाना है। ओके
तो दवा आप क्या कहना चाहिएगा, जिम आके आपको कैसा लग रहा है? जिम आके बहुत मुझे तकलीफ मिल रहा है। 3 महीना का एंट्री तो ले लिया है, तो अभी पता नहीं आज एक दिन में हम ख़त्म हो गया है। पर यहाँ पर जिम में बहुत सारा मोटिवेटेड कोई देख के थोड़ा मतलब मोटिवेट होकर वापस करने का मन हो रहा है। नेवर डोंट क्विट बोल के यहाँ पर लिखा है, तो आई विल ट्राई। तो आज हम लोग जिम में देख सकते हैं कि हम लोग पूरा है, दवा लोग है, एक हम लोग साथ और एक दोस्त आ चुका है। तो दोस्त आप क्या बोलना चाहिए, आपको जिम में आके कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। घर में जाके लगता है नहाते समय होगा साउंड भी खाने ये इन्होंने कदम रख चुका है सक्सेस पर, और हमारे साथ और एक है कि वो हैंडसम ये। चल चल। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय चैनल। एंड अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले। एंड अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जल्दी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग टिल द एंड। यू गाइस आर अमेजिंग। कीप वॉचिंग माय चैनल।